अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहम्मद रानशा और आप देख रहे हैं मोहम्मद रानशा यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो हम ड्राई कफ के बारे में बात करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो मेक श्योर टू लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड ऑल्सो हिट द बेल आइकन। सो लेट्स गेट इनटू द वीडियो। खुश्क खांसी ड्राई कफ जिसे गैर पैदावारी खांसी भी कहा जाता है, ये एक हैकिंग खांसी होती है जो बलगम को नहीं निकालती। ये एयरवेज की जलन, सूजन या सोजिश की वजह से होता है और जब सीने में इन्फेक्शन हो जाता है तो खांसी काफ़ी लंबी चलती है। इसे गैर पैदावारी इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये फेफड़ों से या गले से बलगम को साफ़ नहीं करती। ये अक्सर गले में गुदगुदी की तरह महसूस होता है और सीने में खारिश के उठने से खांसी शुरू हो जाती है। इसके लिए ख़ास किस्म की दवाई सही रिज़ल्ट फराहम करती है, जैसे कोरेक्स टी हो गया, हाइड्रोलिन डीएम हो गया या कोफर प्लस सिरप हो गया। इन दिनों में से कोई सा भी सिरप दें दिन में 3 दफ़ा। बस ये थी आज की वीडियो। आई होप सो आपकी वीडियो पसंद है। सो मेक श्योर टू लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड ऑल्सो हिट द बेल आइकन। अल्लाह हाफिज़।